नमस्कार दोस्तों, हमारे आयुर्वेद रघुनंदन टीवी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रघुनंदन कुशवाहा। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपके लिए एक चमत्कारी पौधा लेकर आए हैं जिसका नाम है अड़ूसा। तो दोस्तों, इस पौधे को ग्रामीण क्षेत्रों में बांसौरे के नाम से जाना जाता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, जो भाई हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि न्यू वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल जाया करे। तो दोस्तों, अड़ूसा का पौधा एक झाड़ीनुमा पौधा होता है। इस पौधे में बसंत ऋतु में फूल खिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, अड़ूसा के फायदे जान लेते हैं। तो दोस्तों, अड़ूसा का पौधा अस्थमा के लिए एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, इसके लिए अड़ूसा के पत्तों का स्वरस निकालकर सुबह शाम 5 ml की मात्रा में लेने से अस्थमा में लाभ होता है, यानी सांस रोग में लाभ होता है। और दोस्तों, अड़ूसा का पौधा दमा रोग यानी खांसी में बहुत ही लाभकारी है। तो दोस्तों, उसके लिए अड़ूसा के पत्तों का स्वरस निकालकर 5 ml की मात्रा में सुबह शाम लेने से दमा रोग यानी खांसी में लाभ होता है। और दोस्तों, समूल कफ रोग नष्ट होते हैं। और दोस्तों, अड़ूसा का पौधा टीबी यानी क्षय रोग के लिए भी एक रामबाण औषधि है। तो उसके लिए अड़ूसा के पत्तियों को लेकर उनका स्वरस निकालकर 5 ml की मात्रा में सुबह शाम लेने से क्षय रोग में लाभ होता है। और दोस्तों, इसके अलावा अड़ूसा की पत्तियों को चाय में डालकर भी लेने से लाभ होता है। और दोस्तों, आपके पास ये पौधा ताज़ी उपलब्ध नहीं है तो इस पौधे को जड़ सहित उखाड़कर इसका पंचांग बना लें और इसे एक कंटेनर में भर के रख लें। तो दोस्तों, इस पंचांग का काढ़ा बनाकर लेने से समूल कफ रोग नष्ट होते हैं। तो दोस्तों, ये चमत्कारी पौधा है। इसे आप अपने घर पर भी लगा सकते हैं, अपने गार्डन में भी लगा सकते हैं और आप इस पौधे को गमले में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी और किसी के भी काम आ सके। जय आयुर्वेद, जय भारत।